ठीक है, ऑलराइट। ओह, एक सलाह देता हूँ, ऑरेंज ऐसा मत करना। ओह गॉश। वो $100 वाली जोन पर रुक गई है, पर कोई उसे आगे धकेल सकता है। गो! मैं उसे गिरा दूंगा। देख लेना, वो आधे तक भी नहीं पहुंच पाएगी। ओह, एक और टक्कर। मानना पड़ेगा तुम्हें। मैं दोनों को टक्कर देने वाली हूँ और सीधा पैसों पे लैंड करूंगी। ओह, ये तो बहुत तेज है। ओह, ओह, ओह! अरे नहीं। पर्पल अभी 10,000 के जोन में है, लेकिन ग्रीन पासा पलट सकता है। पर्पल ऑफिशियली 10,000 के जोन में है और ब्लू तुम भी 10,000 के जोन में हो। ओह, एक सलाह देता हूँ, ऑरेंज ऐसा मत करना।